अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप लोग को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही हो तो ये है तुलसी। जी हाँ, तुलसी है। इसको कुछ नहीं करना, बस 5 से 7 पत्ते ले लेना है और पानी में जो खौला लेना है, यानी कि जैसे चाय को खौलाते हैं उसी तरह खौला करके और उसको पी लेना है। तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द ही खांसी में राहत मिलेगी। हो सकता है तो खांसी जड़ से ही ख़त्म हो सकती है। तो आप इसको पहचान लें, तुलसी कुछ इस तरीके से होता है। इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ख़ास करके उनके पास जिनकी खांसी ना जाती हो। इसका काढ़ा आप लोग ज़रूर बना करके पिएं।